अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू न्यू अनदर व्लॉग। उम्मीद है आप सब खुश हो गए, खैर से अगर एंजॉय करेंगे लाइफ को। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आज का व्लॉग शुरू करते हैं। तो अभी आपका भाई शाम ने व्लॉग स्टार्ट कर रहा है। तो मैं नीचे आया था, मेरे सारे चूजे शाम असर की नमाज से पहले खोल दिए थे। तो अभी इनका माशाल्लाह इनको दाना वाना हो गया था, थोड़ा थोड़ा दाना मैं इनको और डालता हूँ और फिर इनको बंद करते हैं। दो बंद करेंगे, पाँच खुले रहेंगे। सबसे पहले मैं इन दो को बंद कर देता हूँ अंदर और उन पाँच को बाहर निकालता हूँ और फिर सबको दाना एक मिनट को अंदर करता हूँ। चलो जी, ये अंदर चले गए। अभी पाँच को बाहर निकालता हूँ मैं। चलो बाहर, ये पांच बाहर आ गए, ये तो अंदर हो गए। अब इनको ढालता हूँ। बाजरा लेके आया मैं, कबूतर वाला मुर्गी वाला पड़ा था थोड़ा सा, तो मैं कबूतर वाला लेके आ गया। मैं आपको दिखा देता हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता है इससे, कुछ भी नहीं होता, दोनों एक जैसे ही होते हैं। बस इसके अंदर ज़्यादा अच्छी वो चीज़ें ज़्यादा होती है बस। ये थोड़ा सा डालेंगे क्योंकि इनको पहले से चीज़ें मिली हुई है, उसे खा लेंगे। अब ये थोड़ा सा मैं इसको अंदर वालों को भी डालता हूँ, इनकी डब्बी में पानी भी डालता हूँ और ऊपर से इनको भी चाय की पत्ती भी डाल देंगे और ऊपर चाय भी बनी हुई है। और मेरे को तभी आपके भाई की बिल्कुल ठीक नहीं है, नजर जुकाम बहुत हो रहा है। दुआ करो यार आपका भाई जल्दी से ठीक हो जाए। और अभी आपको लेके चलते हैं ऊपर लबर्ड्स का। आपका मैंने एक सरप्राइज दिखाना है, माशाल्लाह एक न्यू पेयर है, न्यू पेयर आपके भाई ने बनाया, वो भी आपको चल के दिखाते हैं। आपको भाई ने इंतजार आपको कराया, लेकिन अभी पेयर बन गया इंशाल्लाह। अभी चलते हैं आपको और दिखाते हैं और ऊपर भी चलते हैं। ऊपर आपका भाई आ गया था, तो अभी चलते हैं। बाजरा मैंने रख दिया था अंदर ही, तो अभी आपको चल के दिखाते हैं जो पेयर आपके भाई ने बनाया है। तो ये सेटअप में मैं आ गया अल्हम्दुलिल्लाह, सेटअप आपके सामने, ठीक है। और कल वाले व्लॉग में आपको मैंने फाल्कन का बता दिया था, फाल्कन का क्या हुआ है। तो देखते हैं इस पर क्या रिस्पॉन्स आता है। अगर अच्छा रिस्पॉन्स आया, किसी का कमेंट आया तो इंशाल्लाह देखते हैं, वरना अल्लाह वाली की जो चीज़ थी एग्रेसिव थी इसलिए भिजवा दी है, वरना रख लेते कोई बात नहीं। तो यार सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ इधर क्या चीज़ थी, आप लोगों को पता होगा। इधर हमारा एक डेकिनो का मेल था, डेकिनो की फीमेल कलिंदर का मेल और पेस्टन बिलू का या पारब्लू पेस्टन का मेल था। तो आप लोग ये तीन इधर गाने देख रहे होंगे, ये पेस्टल ब्लू के दो मेल है और पार ब्लू पेस्टल ब्लू का मेल है, ये तीनों मेल है। तो ये तीनों इस केज के अंदर मैंने शिफ्ट करे हैं, ये कल मैंने किया है। तो यहाँ पर से मैंने एक पेयर बनाया अल्हम्दुलिल्लाह, जो आपके भाई ने, आपको याद होगा थोड़े टाइम पहले डेकिनो की फीमेल मंगाई थी, बारिश हो गई टाइम से पहले, मेरे ख्याल में कुछ बाद में डेकिनो की आपके भाई ने फीमेल मंगाई थी। हाँ डेकिनो की, तो वो माशाल्लाह आपके भाई को रिसीव हुई थी और माशाल्लाह बहुत अच्छी थी अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसका माशाल्लाह मैंने बनाना था पेयर, आपको मैंने बोला था पेयर आपको जरूर दिखाऊंगा। तो उसका पेयर आपके भाई ने बनाना था क्रीमों के साथ। तो माशाल्लाह सामने आप लोग देख सकते हो एक खूबसूरत सा पेयर बैठा हुआ है, वो देख लो। केरिनो का मेल है, डेकिनो की फीमेल है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये खूबसूरत सा पेयर आपको नजर आ रहा होगा, इस तरफ वाली फीमेल है जो इस तरफ है, और ये मेल है। माशाल्लाह देख सकते हो पेयर आपके सामने बहुत प्यारा लग रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये पेयर बैंड भी हो चुका है, तो इंशाल्लाह जब भी इनको बॉक्सेस इंस्टॉलेशन कर दूंगा। अभी बस पेयर भी लग गया है और अभी भी कुछ सेटिंग रहती है पेयर की, लपर्स की, और इस पेयर की भी सेटिंग करनी है, इसको भी शिफ्ट करना है इसी पिंजरे के अंदर। तो ये इंशाल्लाह टाइम टू टाइम आपका भाई ये काम करता रहेगा और जैसी सेटिंग हो जाएगी कल सारे इंशाल्लाह आपको टाइम टू टाइम दिखाता रहेगा। सेटअप की भी पूरी सफाई की थी कल मैंने, और ये भी मैंने बोला चलो काम हाथ के हाथ जो हो रहा है इसको कर ले, वरना जो काम रह जाता है वो रह जाता है। और हंडी उतारने वाला काम भी रह गया है जो ऊपर लगी है, तो इंशाल्लाह इसको भी उतार लेंगे। अभी चलते हैं आपको ऊपर लेके, और ऊपर चल के आपको मुर्गा मुर्गी का बता देता हूँ। उनको भी दाना पानी हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह, कबूतरों को भी दाना पानी हो गया है और उसका बच्चा भी मैंने आपको बोला था दिखाएंगे, लेकिन आपको नहीं दिखाया सही से। तो यार बस कबूतरी का मेरे को अफसोस हो रहा है, अभी तक ये अंडा नहीं दे रही है। सबर पे सबर करवा दी है, समझ नहीं आ रहा है, कोई हल भी आप लोग नहीं बता रहे हो। ये देखो यार कुंडी के अंदर बैठी रहती है, ये देखो कुंडी के अंदर ऐसे बैठी होती जैसे अंडा देगी, लेकिन अंडा नहीं दे रही है। कोई हल मुझे बता दो। और ये कबूतर भी अभी तक ऐसे सिंगल का सिंगल है, इसके लिए कोई कबूतर ही नहीं है अभी तक। तो मुर्गा मुर्गी का भी दिखा रहे, तो मुर्गी भी इंशाल्लाह जल्द अंडा देगी, फुल उम्मीद है। अभी तक तो कुछ भी नहीं है। और मिट्टी भी इंशाल्लाह एक दो दिन में इसको ढाल दूंगा, पक्का आप ढालना है मिट्टी। मिट्टी का करता हूँ इंतजाम में, इंशाल्लाह मिट्टी डालते हैं और आपको भी दिखाते हैं, ताकि ये खुश हो जाए और एंजॉय करे वापसी से। मिट्टी होती है ना, इसके पैर में कीले भी नहीं होगी मुर्गे के, और इनसे ये खुश भी रहते हैं मिट्टी के अंदर। पक्के फर्शे में खुश नहीं रहते। तो ये था आज का व्लॉग, जरूर आपने एंजॉय करा होगा। पेयर आपको कैसा लगा आपने जरूर बताना, और पेयर का रिजल्ट क्या आता है इंशाल्लाह वो आपको दिख जाएगा इस सीजन में। और आप लोगों को नहीं बताना, आप लोगों को पता हो तो पेयर अच्छा बनाया ये जरूर बताना। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, व्लॉग को लाइक करना, अच्छा सा कमेंट करना। मिलेगा किसी आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब के सारे का दो में कोई अच्छे पे ऐड करना और मिली दुआ जरूर करना। मैं ठीक हो जाऊँ। अल्लाह हाफ़िज़।